to do the next topic, that is when goodwill is brought in cash and it is withdrawn by the old partners, right? Earlier we have done when goodwill is paid privately by the old partners, then we have done when goodwill is brought in cash and it is retained in the business. Now today we are going to do when goodwill is brought in cash by the new partner and it is withdrawn by the old partner. It can be fully or partially. मतलब कोई partner हो सकता है अपनी सारी की सारी goodwill withdraw करवा ले, मतलब उसका goodwill जो नया partner लेके आया, right? और हो सकता है कि वो सारी goodwill withdraw ना करवा के कुछ part withdraw करवाए. So पहले हम करते validity when it is fully withdrawn by the old partner. Suppose इस केस में आप entries क्या करोगे? First of all तो same when goodwill is brought in cash. We'll do the entry. Cash account debit to premium for goodwill, that is the share of the old partner, right? When goodwill is brought in cash, right? Second, now it will be distributed among the old partners in the sacrifice ratio. We'll do the entry. Premium for goodwill account debit to old partners capital account, that is being new partners share of goodwill is distributed among old partners. In the sacrificing ratio, which we have done. And next, when it is withdrawn by the partners, we'll do the entry. Old partners capital account debit to cash. Means यहाँ पे उनको goodwill मिल रही है, अब ये क्या कर रहे हैं, वो withdraw करवा रहे हैं, right? So when goodwill, old partners capital account debit to cash means being goodwill is withdrawn, like a share of goodwill is withdrawn by the old partner, right? So जितनी goodwill हम यहाँ पे credit करेंगे, अगर fully withdraw करवाई तो उतनी ही यहाँ पे debit हो जाएगी. We'll do in the example. अगर उन्होंने half करवाई या कुछ part करवाया, तो जितनी यहाँ पे credit किया उसका half या उसका कुछ part, like 70%, 30%, whatever they have withdrawn will be debited to the capital account of old partners, right? So now we'll do the example. So A and B are partners. Sharing profit and loss in 3:2 ratio, right? Now C is admitted as a new partner. New partner with 1/4 share, which he gets equally from A and B, right? Now goodwill of the firm is valued at rupees 80,000 A and B withdraw the
their share of goodwill, which is brought by C in cash. Now we have to pass the journal entry, right? So first of all, we will find out the C's share of goodwill, right? Goodwill of the firm, it is given in the question. कितने goodwill? So total goodwill है हमारे पास 80,000. Okay? So now out of 80,000, C का share कितना होगा? 1/4, that is 20,000. अब C ने बोला है अपना share दोनों में से उन्होंने क्या लिया? Equally from A and B, right? So equally लिया, it means sacrifice ratio of A and B will be equal. So it will be distributed among the partner in the sacrificing ratio, that will be 1:1. So 20,000 will be distributed among A and B. A and B in 1:1 ratio. Okay? Means A will get 10,000 and B will also get 10,000, right? Now we'll pass the journal entries. See the journal entries. जब वो अपनी goodwill cash में लेके आएगा तो हमने एंट्री करनी है. Cash account debit to premium for goodwill. कितनी लेके आया वो? 20,000 out of 80,000. He got 1/4 shares. So 1/4 is equal to 20,000. Next is premium for goodwill account debit to A's capital, because दोनों ने sacrifice किया, to B's capital. So हमारे पास 20,000 will be divided among A and B in their sacrificing ratio. So it will be equal to 10,000 and 10,000. Now next, when it is withdrawn by the partner, so हम क्या लिखेंगे? Old partner's capital to cash. So A's capital account debit, B's capital account debit to cash. Right? So 10,000. And 20,000, right? Okay. So now suppose अगर इसी क्वेश्चन में दिया होता आपको कि उन्होंने जो अपना शेयर विड्रॉ किया, यहाँ पे A एंड B विड्रॉ 50%, अगर उन्होंने यहाँ पे ऐड कर दिया कि 50% ऑफ देयर शेयर ऑफ गुडविल विड्रॉ करवाया, तो हम लिखते थर्ड एंट्री में, दैट इज थर्ड एंट्री विल बी इन केस ऑफ 50% विड्रॉल, राइट? तो हमने क्या लिखना है यहाँ पे? A's कैपिटल अकाउंट डेबिट, B's कैपिटल अकाउंट डेबिट टू कैश. तो 50% कितना हो जाता है? 10,000 और 10,000 का 5 and 5, राइट? तो यहाँ पे कितना आ जाएगा? पूरे 10,000. सो अगर 70% लिखा होता तो हम यहाँ पे 7,000 कर देते, कि जितना भी उन्होंने विड्रॉ करवाया, जितना हमने सेकेंड एंट्री में उनको शेयर दिया है, उसकी परसेंटेज विल बी विड्रॉन बाय द ओल्ड पार्टनर, राइट? सो अगर 25 बोला होता तो हमने 2500 एंड 2500 देके टोटल 5000 विड्रॉ. ओके, सो दिस वाज द नेक्स्ट केस. नाउ वी डू द नेक्स्ट केस, व्हेन न्यू पार्टनर इज नॉट एबल टू ब्रिंग हिज शेयर ऑफ गुडविल इन कैश. सो अब क्या है, वो कैश में गुडविल नहीं लेके आ सकता. तब इस केस में हम क्या एंट्री करेंगे? अगर तो पार्टनर्स अकाउंट फिक्स्ड है, मतलब कैपिटल अकाउंट उनके फिक्स्ड है, देन इट विल बी डन थ्रू करंट अकाउंट. अगर कैपिटल अकाउंट फ्लक्चुएटिंग है, बिकॉज यू हैव ऑलरेडी डन इन थर्ड चैप्टर और फर्स्ट चैप्टर, इट इज गिवन कि अगर पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट जो है आपके फिक्स्ड है, देन एंट्रीज किसके थ्रू होगी? गुडविल की, करंट, राइट? सो हम पहले कहते हैं क्योंकि वो कैश में नहीं लाया तो फर्स्ट तो एंट्री नहीं होगी. तो इस केस में एक ही एंट्री होगी, डेट इज न्यू पार्टनर्स करंट अकाउंट. जो भी न्यू पार्टनर होगा हम उसका लिखेंगे न्यू पार्टनर
करंट अकाउंट अगर कैपिटल अकाउंट फिक्स्ड है या एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल है, अदरवाइज वी कैन ऑल्सो राइट न्यू पार्टनर कैपिटल अकाउंट डेबिट टू सेम ओल्ड पार्टनर्स करंट और कैपिटल अकाउंट. अगेन आई एम टेलिंग यू, अगर तो कैपिटल अकाउंट फिक्स्ड है तो हम लिखेंगे करंट अकाउंट के थ्रू एंट्री डालेंगे, ठीक है. सो अगर कैपिटल अकाउंट फ्लक्चुएटिंग है तो हम कैपिटल ही लिखेंगे. कैपिटल अकाउंट फिक्स का मतलब क्या है, वो कैपिटल में कोई चेंज नहीं करना चाहते, इन द सेंस कि जितनी उन्होंने इन्वेस्ट किया या वो एडिशनल कैपिटल लेके आए या उन्होंने परमानेंटली बिजनेस से विड्रॉ की है तो सिर्फ वो कैपिटल अकाउंट में आएगी और कोई एंट्रीज नहीं होंगी. तो बाकी कोई भी एडजस्टमेंट होगी वो हम करंट अकाउंट के थ्रू करेंगे. डेट वी हैव डन इन फर्स्ट चैप्टर. सो सेम इन दिस केस कि अगर तो कैपिटल अकाउंट फिक्स्ड है तो ऑब्वियसली उसमें गुडविल की एंट्री नहीं होगी. तो गुडविल की एंट्री किस में होगी, करंट अकाउंट में. तो हम क्या लिखेंगे, करंट अकाउंट. इस केस में कैसा, अगर सेम एग्जांपल आई एम टेकिंग, ए एंड बी आर पार्टनर्स शेयरिंग प्रॉफिट एंड लॉस इन 3:2 रेशियो, सी एडमिटेड विद 1/4 शेयर goodwill of the firm is valued at ₹80,000. She is unable to bring his share of goodwill in cash. अब इस केस में उन्होंने क्या बोल दिया कि सी लेकिन नहीं आ सका कैश में, तो हम क्या करेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल वी नीड टू कैलकुलेट सीज शेयर ऑफ गुडविल. सेम जैसे टोटल गुडविल हमारे पास कितनी है, 80,000. सी का शेयर कितना है, 1/4, तो कितनी आ गई, 20,000. अब नो सैक्रीफाइस रेशियो इज गिवन, देन ओल्ड विल बी इक्वल टू सैक्रीफाइस. तो 20,000 विल बी डिवाइडेड अमंग ए एंड बी इन 3:2 रेशियो. सो A will get 3/5 means 12,000 and B will get 2/5 that is 8,000, right? सब एंट्री क्या होगी, अब क्वेश्चन में कुछ मेंशन नहीं है कि उनकी कैपिटल अकाउंट करंट है या फिक्स्ड है. तो हम इसको करंट अकाउंट ही मतलब हम इसको फ्लक्चुएटिंग लेके चलेंगे. मीन्स वेन देर इज नथिंग इवन इन द क्वेश्चन रिगार्डिंग कि कैपिटल अकाउंट उनके फिक्स्ड है या फ्लक्चुएटिंग है, तो मान के चलेंगे कि फ्लक्चुएटिंग है. मीन्स एवरीथिंग विल बी डन थ्रू देयर कैपिटल अकाउंट. तो हम इस केस में ही लेंगे एंट्री सीज कैपिटल अकाउंट डेबिट इफ कैपिटल एडजस्टमेंट इज नॉट गिवन. यू कैन ऑल्सो राइट सीज करंट अकाउंट. ओके, सो सी का शेयर कितना था, 20,000 टू एज कैपिटल अकाउंट एंड टू बीस कैपिटल अकाउंट, राइट. सो 12,000 एंड 8,000, इट मीन हिज शेयर ऑफ गुडविल विल बी एडजस्टेड थ्रू हिज कैपिटल अकाउंट. इज इट क्लियर. सो इस केस में सिर्फ यही फर्क है कि वो कैश में नहीं लेके आए. सो फर्स्ट एंट्री कैश टू प्रीमियम फॉर गुडविल नहीं होगी. फिर इट मीन्स अगर प्रीमियम फॉर गुडविल क्रेडिट नहीं होगा तो वो अकाउंट हमने ओपन ही नहीं किया, क्योंकि एडमिशन या रिटायरमेंट के टाइम हम कभी भी गुडविल अकाउंट ओपन नहीं करते. जो हमने ओपन ही नहीं किया तो हम उसको रिटर्न ऑफ भी नहीं करेंगे. सो सिंपल एंट्री क्या होगी, सीज कैपिटल अकाउंट डेबिट टू एज कैपिटल टू बेस कैपिटल, राइट. थैंक यू.